हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताएंगे कि अगर आपका एक एंड्रॉयड फ़ोन है दोस्तों, वो नया हो या पुराने से पुराना हो, जब भी आप लोग उसमें मूवी या कुछ भी सॉन्ग सुनना चाहते हैं तो उस समय आप लोगों का जो मोबाइल है बहुत ही स्लो आवाज़ निकालता है। तो ऐसे में आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा परेशानी होती है। तो यहाँ पे एक हम ऐसी सेटिंग लेकर आए हैं जिसको अगर आप लोग कर लोगे तो आपका मोबाइल में जो स्पीकर जैसे नए मोबाइल में आपका बज रहा था उसी तरीके से आपका मोबाइल फिर से बजना शुरू हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों जब भी हमारा धीमी आवाज़ मोबाइल निकालना शुरू कर देता है तो उस समय क्या होता है, आपकी मोबाइल में तो आप मार्केट में जाते हैं, वहाँ पे क्या करते हैं, अपना जो स्पीकर है उसको चेंज करवा देते हैं। दोस्तों ऐसे में जो है आपका फालतू पैसा चला जाता है। तो दोस्तों जो मैं ये सेटिंग बताऊंगा, आपका पुराना से पुराना मोबाइल हो या आप लोगों का नया मोबाइल हो, अगर आपका धीमी आवाज़ दे रहा है तो ये वीडियो आपको लास्ट तक देखना है। अगर आपका मोबाइल फुल आवाज़ दे रहा है, कोई दिक्कत नहीं, तो आपको ये वीडियो बिल्कुल नहीं देखना है। तो दोस्तों चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों एक आपको छोटा सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। तो वो एप्लीकेशन कहाँ से मिलेगा, सारा इसी वीडियो में हम बताएंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या करना, इस एप्लीकेशन को हम यहाँ से ओपन करेंगे। अब जैसे ओपन करेंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे मिलेगा, आप लोगों को ये स्पीकर जैसे ओपन करेंगे तो आपको वॉल्यूम का ऑप्शन मिलेगा। तो इसको आपको 100% करना है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे आपको एक बूस्ट का ऑप्शन नीचे लेयर आपको दिख रही है, तो इस पर आपको जाना है और यहाँ पे आप लोगों को इसको सबसे पहले आपको 20% पे करना है, मतलब 20% पे करके आप लोगों को यहाँ पे छोड़ देना है। उसके बाद आप लोगों को कोई भी गाना है या आप लोग कोई भी मूवी है देख लेना है कि आप लोगों का जो स्पीकर है उसका आवाज़ सही हुआ है या नहीं है। अगर दोस्तों अब भी आप लोगों का जो आवाज़ है स्लो ही दिखाई दे रहा, सुनाई दे रहा है, तो दोस्तों आपको फिर से जाना है उसी सेटिंग पर और इस वॉल्यूम को आपको 50% पे कर लेना है। कुछ इस तरीके से आपको 50% पे करना है। एक ही बार में आप लोगों को यहाँ पे है 60% पे नहीं करना है, नहीं तो आप लोगों का जो स्पीकर है वो दोस्तों फट सकता है, ऐसे में अपने को नुकसान लग सकता है। तो आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, 50% पे लेकर जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम 50% पे जाएंगे, ठीक लेकर। उसके बाद आप लोगों को फिर से अपना जो मोबाइल है उसका सॉन्ग बजा के देखना कि आपका आवाज़ बढ़ जाएगा। अगर दोस्तों अभी आप लोगों का जो आवाज़ है थोड़ा स्लो लग रहा है तो आप लोग इसको पूरा का पूरा लेयर खींच सकते हैं। जब इतना खींच दोगे तो दोस्तों आपका जो वॉल्यूम है बिल्कुल नया जैसा आप लोगों का स्पीकर आवाज़ निकालना शुरू कर देगा। तो दोस्तों ये एप्लीकेशन आपको मिलेगी कहाँ से, तो जाना है आपको प्ले स्टोर से। प्ले स्टोर में जाना है, आप लोगों को यहाँ पे लिखना है वॉल्यूम बूस्टर। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख लीजिए आप लोगों को ये एप्लीकेशन, आप लोगों को वॉल्यूम बूस्टर गोल्ड ड्यू आप लोगों को लिखा है, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे आप लोग देख लीजिए इसको 50 मिलियन से ज़्यादा लोगों ने इस्तेमाल कर रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपका भी मोबाइल एक कम आवाज़, धीमी आवाज़ निकाल रहा है तो दोस्तों ये एप्लीकेशन डाउनलोड करके अपना स्पीकर सही कर सकते हैं। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर देना। धन्यवाद।